कभी किसी ट्रेन में रात के टाइम सफ़र किया है या कभी कहीं कुछ अजीब सा फील हुआ हो? ये कहानी है रोहन, उसकी माँ और छोटी बहन की, जो मुंबई से दिल्ली जा रही थी। रात के करीब 1 बजे सब अपनी नींद में सो रहे थे। बस रोहन को नींद नहीं आ रही थी। उसने देखा एक आंटी सामने वाली सीट पर बैठी हैं और खिड़की के बाहर अपना सर रख के देख रही हैं। वो आंटी थोड़ी बूढ़ी थी। रोहन ने सोचा उनसे पूछे क्या हुआ, क्योंकि रोहन को थोड़ा अजीब लग रहा था। लेकिन फिर रोहन चुपचाप सो गया। जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि सामने वाली सीट खाली थी। टीटी से पूछा, उन आंटी का स्टेशन आ गया क्या? टीटी बोला, बेटा उस सीट पर तो पिछले 2 दिन से कोई बैठा ही नहीं है। रोहन की माँ ने जब न्यूज़ देखी तो पिछले हफ्ते इसी ट्रेन में एक औरत का एक्सीडेंट हुआ था, और सबसे हैरानी की बात ये थी कि सीट नंबर वही थी जहाँ पे वो बुढ़ी बैठी थी।